Hello students, how are you all? Hope you all are fine. Welcome to your English class. Students, open your English reading book, page number 10. Today's topic is phonic sound of E. लास्ट वीडियो में हमने ए साउंड के वर्ड्स की रीडिंग की थी. आज हम करेंगे साउंड ऑफ ई. ओके, ए और ई का जो डिफरेंस है स्टूडेंट्स वो है ए में सॉफ्टली हम साउंड लेते हैं ए जैसे, और ई में लेते हैं ए. ओके, देखो जैसे बी ई डी बेड, अगर हम ई की जगह पे ए लिख देंगे तो वो बन जाएगा बी ए डी बैड. ओके, तो हमने इसको थोड़ा टाइटली बोलना है. बी ई डी बेड, एल ई जी लेग, एच ई एन hen, एन ई टी नेट. ओके स्टूडेंट्स, आर ई डी रेड, एल ई डी लेड, एफ ई डी फेड, डब्ल्यू ई डी वेड. L E G leg, B E G beg, K E G keg, P E G peg, E double G egg. H E N hen, P E N pen, M E N men, D E N den, T E N ten, N E T net, P-E-T pet, J-E-T jet, G-E-T get. ये डिफरेंस आपको मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था कि जो जे के वर्ड्स होते हैं वो ज की साउंड आती है और जी में ग की साउंड आती है. ओके, G-E-T get, W-E-T wet. ओके स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम सिर्फ यही वाली रीडिंग करेंगे. नीचे सेंटेंसेस की वीडियो हम बाद में करेंगे. पहले हमने सिर्फ वन वर्ड की रीडिंग ही करनी है. ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू.